हिचकी लगाने वाले तो ये अच्छी तरह जानते हैं कि हिचकी की आवाज काफी अलग होती है। दरअसल ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हिचकी आते समय फेफड़ों के नीचे मौजूद मांसपेशी अचानक अनियंत्रित होकर सिकुड़ जाती है, जिससे फेफड़े तेजी से हवा अंदर खींचते हैं। लेकिन हवा जैसे ही गले तक पहुंचती है, स्वर तंतु उसे जोर से रोक लेते हैं और हवा का प्रवाह अचानक थम जाता है। इसी से वो खास हिचकी की आवाज पैदा होती है। जहां तक खर्राटों की बात है, उनका भी मांसपेशियों से गहरा संबंध है। सोने के बाद गले की मांसपेशियां पूरी तरह ढीली हो जाती हैं, जिससे वायु मार्ग संकरा हो जाता है। जब हवा संकरे रास्ते से गुजरती है तो प्रतिरोध बहुत बढ़ जाता है। शरीर जब जोर लगाकर हवा को आगे धकेलता है तो गले के अंदर की ढीली ऊतक लगातार कंपन करने लगती हैं। इसी तरह हमें जानी पहचानी खर्राटों की आवाज सुनाई देती है। हल्के खर्राटे आमतौर पर नुकसानदेह नहीं होते, लेकिन अगर खर्राटे लंबे समय तक आते रहें और साथ में सांस लेने में दिक्कत भी हो तो ये शरीर की ओर से ऑक्सीजन की कमी का चेतावनी संकेत हो सकता है। इसे हल्के में ना लें, मुझे फॉलो करें। अगली बार मैं आपको बताऊंगा कि शरीर ऐसा संकेत